डिड यू नो, फरीदाबाद की एक सोसाइटी में लोग कहते हैं कि रात को डोरबेल सिर्फ बाहर वाले नहीं बजाते। एक फैमिली ने बताया, एक रात 1:30 बजे उनकी डोरबेल बजी। कैमरा चेक किया, बाहर कोई नहीं। उन्होंने इग्नोर कर दिया। 2 मिनट बाद फिर डोरबेल बजी। इस बार फोन पर अलर्ट आया, मोशन डिटेक्टेड, लिविंग रूम। वो फ्रीज हो गए। लिविंग रूम में सब बंद था। तब डोरबेल तीसरी बार बजी, इस बार अंदर से, और स्मार्ट पैनल पर एक मैसेज फ्लैश हुआ, गेस्ट हैज अराइव्ड। अगली सुबह फ्लैट लॉक्ड मिला, लाइट्स ऑफ, डोर अनओपन्ड। बस डोरबेल कैमरा की लास्ट क्लिप में एक फ्रेम था, पूरी फैमिली सोफा पर बैठी हुई, कैमरा की तरफ देखकर स्माइल करते हुए। कैप्शन लिखा था, एक्सेप्टेड।